थैंक्स पारुल जी, फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर आस्किंग दिस क्वेश्चन. एंड म्यूजिक में मेरी जर्नी बहुत बचपन से चल रही है. मेरे पेरेंट्स दे हैव बीन इन म्यूजिक, दे हैव डेडिकेटेड देयर लाइव्स पूरा म्यूजिक में लगाया उन्होंने. मेरे डैड म्यूजिक कंपोजर हैं, मिस्टर विनोद शर्मा. मेरी मॉम शी यूज़ टू बी ऑल इंडिया रेडियो आर्टिस्ट, तो वो गाती थी. एंड सब कुछ बचपन से ही चाइल्डहुड ड्रीम्स था कि यू नो आई वॉन्टेड टू बी अ सिंगर. बीच में आई स्टार्टेड डूइंग सम इंस्ट्रूमेंट्स, पर उसके बाद यू नो जर्नी स्टार्ट हुई. एंड फॉर द पास्ट 4-5 ईयर्स आई बीन डूइंग माई ओरिजिनल म्यूजिक. This time around, I wanted to do something different, like change my genre. And हमें लगा कुछ यार अलग से एक ट्रैक लेके आते हैं जिसमें मेलोडी भी होगी एंड एक अलग से यू नो एक इट विल बी पीपल विल बी एबल टू ग्रूव, यू नो जिसमें एक क्लब सॉन्ग भी बनेगा, पार्टी मिक्स भी होगा, बीट्स भी होंगे, सब कुछ होगा, विजुअल्स भी होंगे. एंड सडनली हमने वीडियो का भी उस तरह से सोचा था जो हमारा विजन था. सो वी केम आउट विथ थुमक. एंड आप लोगों को कैसा लगा? बहुत amazing. We loved it. आवाज नहीं आ रही. आवाज आ रही वैसे? I didn't like it, I feel. और जैसे कि आप जानते हैं गाना तो इनके लिए बना था. We were like supporting cast. It made me cry now. आलिया कैसा एक्सपीरियंस है? थुमक is like seemingly to be an anthem now, you know, especially that word. You know, it's so well utilized in video and audio. What do you have to say? आई वॉज सुपर एक्साइटेड. जब हम दुबई में ये शूट के बारे में बात हो रही थी तभी वहाँ पे जो वहाँ के प्रेसिडेंट थे उनकी डेथ हो गई थी, तो अनफॉर्चुनेटली हमें शूट भी डिले करना पड़ा. बट वी वर टू नर्वस कि शूट हो पाएगा नहीं हो पाएगा, बट फॉर्चुनेटली शूट हुआ एंड देन बहुत अच्छा हुआ. एंड देन उस दिन पे पूरे दिन हम लोग को शूट करने में थोड़ी प्रॉब्लम भी हुई थी बिकॉज इट वॉज सो हॉट, वी वर स्वेटिंग, और फिर भी like the outcome have come out so good and we are so proud of ourselves ki like yeah finally we did something good and that's why we are here. So thank you so much to you all. Main kuch add karna chahunga jo Alia ne bola hai abhi, and she's right, hame thode challenges the but hamari team itni achhi thi aur sabka you know rhythm aapas mein itna acha tha ki we were able to do it like stress nahi tha hum logon ko, like it was like a family. We had fun, enjoyed it. Certain stress was like ki okay, haan, nervousness was ki you know itna bada incident hua hai, how will we pull it off. Yeah. We had like limited days to shoot this song, so we were like nahi yaar karna to hai. And then finally you know we did that somehow, but it was a stress free environment. Bahut maza aaya karne mein. And jahan tak ki aap jante hain, jab hum Dubai ki baat karte hain sabse pehle you know Ramji bhai hamare dimag mein aaye the. He is amazing. Ramji sir, it's like he's the resident of Dubai now, to koi bhi contact karna ho please contact Ramji sir. I live in Dubai basically, so for me this is normal. The cars, the game, everything was normal. No, it was good. When you see now on a music video and you featuring it, I'm sure it's going to be different. Yeah, it's different. And of course the outcome have come out so good. We're so proud of ourselves. The both the actors are like, you know, we are cutely teasing each other in the music video. And it was fun. Yeah, we had fun. So the song is, sorry, go ahead. So the song is like flirtatious, romance bhi hai isme, isme bhi you know ek naughtiness hai, and then the beats definitely will make you dance and everything. But overall vision was Ramji bhai ka vision tha, you know, isme thoda sa hum log ek swag rakhenge, you know, it will present both the actors in a very different way. जो हम लोगों के पहले के सॉन्ग्स आए हैं उससे कुछ मन था कि कुछ डिफरेंट करें हम लोग. तो कार्स भी हैं इसमें, लोकेशंस भी अच्छी ली हैं. Exactly. प्रोडक्शन वैल्यू वाज की ऊपर लेके जाए हम, तो दैट वाज द होल. ही मेड द सॉन्ग वेरी एक्सपेंसिव. बहुत कम लोगों को मौका मिलता है अमेरिकन आइडल तक पहुंचने का. यू हैव बीन प्रिविलेज्ड एंड यू नो राइट मुझे लगा 5 साल पहले कि हाउ विल आई फाइंड दैट प्लेटफॉर्म कि मुझे यार गाना है एंड आई लिव इन US. सो अब वो इंडिया तक कैसे पहुँचूँ या US में भी मैं कैसे मार्क अपना बनाऊँ. सो आई फाउंड आउट दिस प्लेटफॉर्म इन US दैट दे आर रिप्रेजेंटिंग, दे आर एक्चुअली आस्किंग इंडियंस टू कम टू दैट प्लेटफॉर्म. सो इट वॉज लाइक इंडियन अमेरिकन आइडल. सो आई पार्टिसिपेट इन दैट एंड आई वॉज लकी इनफ टू बी देयर, win the title, be in the finals and all of that. So it was a very different experience for me. Wahan se wo sari story start hoti hai meri singing ki. I was like, okay, you know what, ab kuch karna hai, aage jana hai. I wanted to follow my passion seriously, pursue my passion seriously. To bas wahi se puri journey start hui meri. Aapne pehle bhi gaane kiye na, uske bare mein bataiye. So mera pehla gana jo aaya tha 2017 mein aaya tha, and it was the I was trying to do a lot of romantic and love songs that I used to feel ki wo mera genre hai. And then I used to do very soft numbers back then. So it came out in 2017. Uska naam hai Sun Sada, and it came out from Zee Music.
सो दैट वॉज माई बिगिनिंग ऑफ गेटिंग इन टू ओरिजिनल म्यूजिक. तो वहाँ से वो स्टार्ट हुआ एंड देन फ्यू अदर सॉन्ग्स केम आउट आफ्टर दैट. But this time around, it's almost like I am thinking of this as Rahul Sharma 2.0 from this year, trying to do something different, coming out of my comfort zone and doing something for everyone, like a commercial song, and so that people can enjoy and, you know, dance to it and groove to it. So anything interesting which happened on the set while shooting, or, you know, any incident that you have been? I was just trying to be good tour and travel with Rahul. बिकॉज आई नो दुबई वेरी वेल. सो आई वाज लाइक ये यहाँ जाना, ये यहाँ पे खाना, ये वहाँ पे घूमना, वो वहाँ पे वो अच्छा होता है, वो वहाँ पे गाड़ी हायर करना. सो या तो ये उसने बहुत हेल्प की, खाने पीने में बहुत हेल्प की, कहाँ पे क्या खाना है, कहाँ पे क्या करना. Ask him because I told him कि यहाँ जाना वहाँ जाना. Next day there was we were not in touch. कुछ नहीं पता नहीं क्या हुआ. Did you go to the places where I suggested you? Not really, because हम लोग बहुत late हो गए थे shoot करते हुए, because after she was done we were trying to do couple more shots and, but yeah, her suggestions were really good. But I'm planning to go there again in August, so definitely I'll follow what she was saying. I'll be a good tour and travel. We'll do Timbuktu there. Absolutely, so probably we'll do something again. Although Rahul, like Dubai में अभी आपने visit किया है, so क्या इंडिया का विजिट, एक प्रोजेक्ट तो हमारे दिमाग में है, सो हो सकता है, बट यू हैव टू स्टे ट्यून्ड फॉर दैट. तब तक आप ठुमक देखिए, बट यू नो कुछ भी हो सकता है. राहुल आई एम गोना टेक डबल मनी इंडिया. तो आप रामजी भाई से बात करिएगा. ओके, हाय रामजी सर, यू देयर? रामजी प्लीज कैन यू जॉइन देम? रामजी भाई, वी बीन रियली विद राहुल सर जी, इधर ही हमारे with thinkers and we used to do shows with them and from long na hum koshish kar rahe the ki hum kuch saath mein kare and I used to always see about Rahul, he's, you know, such a good singer, such a good vibe about him and I always wanted to do something with him and one day he sent me a song tum bagula aap gana suno. So when I heard the song, it was like so awesome. Maine turant hi, matlab, you know, it's very rare I hear some song and I call back in next 2 minutes and say yaar I want to do this. अच्छा लग रहा है और इसे हम बहुत अच्छे से करना चाहते हैं and I have a vision towards the song and you know I think इसे ऐसे करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा and I love him. He looks good. He's an amazing performer. He's an amazing dancer and hats off to Saveri ji and I think Prashant for making such a good ऑडियो. बहुत अच्छा कंपोजिशन और लिरिक्स उन्होंने की है. आई थिंक ओवरऑल ऑडियो जब अच्छा होता है तो हमें वीडियो बनाने में भी बहुत मज़ा आता है. एंड देन यू नो वी वांटेड अ वेरी वेरी गुड फेस एंड समवन हु इज एब्सोल्युटली ब्यूटीफुल. तो हमें हाय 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 देखो इधर सब एटीएम हो गया ना सर. सो वी हैड आलियो ऑन बोर्ड एंड and that's how we started and bahut maza aaya shoot karte hue and we faced a little issue also. Basically jis din hame shoot karna tha gana, if you remember, right. Unfortunately the president Khalifa ji expired, yeah. Dubai mein, so we could not shoot for the next 4 days for that. So I'm very thankful that, you know, all of us, even Rahul postponed his tickets, Alia supported us and the entire team and the entire production, we had to shift the date because कोई भी एक्टिविटी दुबई में मना हो गई थी उस दौरान करने से. सो ऑल ऑफ अस टीम्ड अप अगेन एंड देन वी शॉट एंड वी हैड एन अमेजिंग शूट एक्सपीरियंस. बाकी आई होप आप सबको वीडियो अच्छा लगा हो एंड राहुल इज अ वेरी गुड एक्टर एंड ऑफ कोर्स अलिया इज वेरी प्रिटी. तो ये गाने में दोनों अच्छे फिट हो रहे हैं एंड लेट्स सिंग इट सो वेल. या राहुल का बहुत अच्छा गाना गाया उन्होंने. इवन आई हैव हर्ड फॉर द फर्स्ट टाइम. थैंक यू. तो वी हैव टू टेक दिस टू एटलीस्ट 50 मिलियन. लेट्स फिंगर क्रॉस. इट्स गोइंग टू बी मोर देन दैट होपफुली. होपफुली लेट्स. थैंक यू. थैंक यू फॉर दैट. नहीं, ब्यूटीफुल सॉन्ग है, बहुत अच्छा सॉन्ग है और राहुल ने बहुत अच्छा सिंगिंग भी बहुत अच्छी रही और पिक्चराइजेशन सर का तो अमेजिंग है ही है. बाकी तो लेट्स सी. तो फिर क्या इंटरेस्टिंग है दुबई में? आले ने बताया The hottest guy was. So what stories on that? I think Alia is one of them who's always in Dubai. Huh?
ऑलवेज तो मुझे भी जो लोकेशन नहीं पता मैं इनसे पूछ लूंगा आले वेज मुंबई के होके रह गए आप हां मैं ज्यादा मैं इधर हॉलिडे के लिए आता हूं पांच छह गाड़ी बड़ी बड़ी गाड़ियां दिखती थी अब राम जी गुलाटी है बॉलीवुड में जो बड़ी बड़ी गाड़ियां क्या कहना चाहेंगे दुबई से कितना प्यार है मुझे सबसे ज़्यादा जहाँ मैं खड़ा हूँ हिंदुस्तान इससे सबसे ज़्यादा प्यार है आई लाइक फिल्मिंग इन दुबई एंड इट्स आई सेटल्ड देयर नाउ एंड आई लव द वाइब देयर तो इसलिए मैं काफ़ी गाने उधर शूट करता हूँ इंडिया में भी हम गाने शूट करते हैं बट आई स्पेशली लाइक द वाइब देयर एंड ये गाने का जब मैंने सुना ही आई जस्ट गॉट द फील यू नो इट हैज़ टू बी लाइक दिस वी डिस्कस्ड वी वेंट ओवर अ कॉन्फ्रेंस एंड यू नो वी ऑल वर हैंड इन हैंड and hame se matlab you know it has to be a very artistic song right. where rahul is there alia is there it is all about them and the song and we could have had dancers in this you know like we discussed right, but right. we had a very different vision and we wanted to you know absolutely have because he is a good dancer he has that swag in him he's a brilliant artist so we said that let's you know be all with rahul and alia and hame bahut maza aaya shoot karte hue we shot at various locations well we even missed one place yeah because I was sleeping aapko kitna dono ko kitna enjoy kiya aapne maine bahut enjoy kiya because this was my first time working with ramji and maine unka kaam to bahut dekha hai aur bahut man tha ki unke sath kabhi kaam karne ka mauka mile aur it has been an amazing experience jo locations thi how he directs and everything like I told you bahut stress free environment unhone create kiya tha jahan pe aapko maza aata hai ki yaar you know sab family ki tarah kaam kar rahe hain hum log and it was just amazing aur jahan tak baat rahi yahan video ki मैं एक्चुअली चाहता हूँ कि इसका जो दूसरा हिस्सा है टीम का उनको एक बार मैं इन्वाइट करना चाहूँगा तो ऑडियो जिन्होंने ऑडियो क्रिएट किया है जिन्होंने पूरा एग्जीक्यूट किया है एवरीथिंग सावेरी जो लिरिसिस्ट हैं जिन्होंने लिरिक्स लिखे हैं उन लिरिक्स के बिना तो ये गाना आपको पता कुछ नहीं है और जिन्होंने कॉम्पोजिशन की प्रशांत सातो से एंड राहुल भाई जिन्होंने हमेशा मेरा साथ दिया है सो आई वुड लाइक टू इन्वाइट हिम अग्रिमी भी हमारे साथ हैं जिन्होंने इसका रैप गाया है तो बहुत ही जब गाना बज रहा था बहुत ही मज़ा आया और ठुमक के बारे में कहूँगा कि इट हैज़ रेट्रो एंड फंक वाइब और दर्शक जब सुनेंगे उसको ठुमक पे पूरा इंडिया ठुमके लगाएगा ज़रूर जैसे अभी राम जी ने कहा कि जब कोई गाना अच्छा बनता है तो शूट करने में मज़ा आता है लाइकवाइज जब कोई कंपोजिशन बहुत अच्छी लगती है तो ऑटोमेटिकली अच्छा काम करने का उस पर वो एक मोटिवेशन मिलता है तो जब ये कंपोजिशन मेरे पास आई थी आई रियली लव द वाइब एंड दिस इज़ नॉट द यूजुअल मी मतलब मैं इस तरह का लिखती नहीं हूँ तो आई हैव रियली सरप्राइज माई सेल्फ इन दिस सॉन्ग See, very honestly, most of these guys I know since a decade. I know Pavi also since a decade now. So for me, it was more of a vacation where we worked too because Ramji bhai took such good care of us. In fact, सबसे बढ़िया तारीफ मुझे खाने की भी करनी है जहाँ जहाँ भी हम रुके यू नो इन बिटवीन द शॉट्स तभी खाना भी बहुत अच्छा था एक पाजी थे तो खाना लेके आए थे अच्छा सा सो एवरी आई मीन टू से दिस बिकॉज एवरी लिटिल थिंग यू नो रामजी भाई टू केयर ऑफ एंड इट वॉज अ वेरी गुड एक्सपीरियंस शूटिंग एंड एज फार एज द ऑडियो टीम गोज आई मीन प्रशांत भाई सावेरी जी लाइक दे आर फैमिली मेरे बड़े छोटे भाई सॉरी बड़े नहीं सो इट वॉज रियली फन वर्किंग विद First of all, let me introduce. She is Rimi, Rimi Dhar. Otherwise, she is a fabulous composer. और उसके लिए गाना गाया भी है. And she is one amazing voice. जो आप सब ने सुना. Absolutely. Rimi, what do you have to say? Yeah. First of all, it's a privilege and fun to work with your friends. तो हम सभी हम दोस्त ही हैं. और काफी सालों से दोस्त हैं. We have worked as a composer and lyricist duo a lot. And Prashant is a buddy, and Rahul, you gave a surprise. I didn't know you would sound so cool. Thank you. You gave a surprise. Thank you. So yeah, very cool, very fun. Thank you. Thank you. Type क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल कुछ ना कुछ कह रहे हैं. कुछ कह रहे हैं. मेरा इस वीडियो में कोई रोल नहीं है लेकिन मेरा रोल ये है कि मैं रोल खाने आया था यहाँ पे एग्जैक्टली तो मैंने वीडियो देखा ठुमक आप तुमक बोल रहे थे ये ठुमक है गाने का नाम ठुमक जी जी
इनका म्यूजिक है प्रशांत का, और प्रशांत और सावेरी ने इसको लिखा है, बहुत ही बखूबी लिखा है। जैसा कि इन्होंने कहा ऐसा लिखती नहीं, लेकिन ये कुछ भी लिख सकती है, ये सावेरी है। और आलिया और राहुल ने अमेजिंग काम किया है, इन्होंने गाया बहुत अच्छा, माशाल्लाह दोनों बहुत अच्छे लग रहे हैं वीडियो में, और रिमी की आवाज़ और एज ऑलवेज बहुत अच्छा साउंड कर रही है। मैं इनके नाम नहीं जानता, लेकिन इन्होंने कुछ ना कुछ तो अच्छा किया होगा इसमें। एग्जैक्टली एग्जैक्टली, तो आप सबको बहुत बहुत बधाई। एंड हमारे यहाँ राहुल भाई खड़े हैं, इन्होंने माशाल्लाह बहुत ही अच्छा एक प्रोजेक्ट बनाया है, और जिसके ऊपर हो राम जी का हाथ वो कश्ती कभी डूब नहीं सकती, कैप्टन है शिप के। तो मैं आप पूरी टीम को बधाई देना चाहूँगा, ये ठुमक हर जगह ठुमके लगाते रहे। सर ये पूरी टीम यहाँ पर है, एक गाना गुनगुना के सभी हैं इसमें। मैं चाहता हूँ कि इनका गाना यही गाना है, पाजी जी से अपना गाना है, मैं आपके साथ हूँ। आ जाओ बैठ जी, बैठ जी, बैठ जी, अच्छा बाय द वे एक चीज मैं बोलना चाहूंगी, प्रशांत का जो इसमें नाम वी हैव पुट बॉम्बे फकीर एंड शर्मा जी इनकॉर्पोरेटिंग देम इन द रैप वाज द फनीएस्ट पार्ट, लाइक मोस्ट फन। या सो राहुल कैन वी हैव लाइन, एब्सोल्युटली। राह तेरी चलते तकते भटकते घूमन रे इंडिया, किया तेनु सट मैंने चैन गवाया और खोई मैंने निंदिया। राह तेरी चलते थकते भटकते घूमन ने इंडिया, या सनु सट मैंने चैन गवाया और कोई मैंने नहीं दिया। सब कहंदे ने जल परी मैनु हट तू लगदी बड़ी, हो ना जावे गड़बड़ी जरा सोच समझ ले। ओ बेबी जो तू टुमक टुमक चलदी है, तो बेबी मुझे चुंबक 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 लगदी है। ओ बेबे जो तू ठुमक चलदी है, तो बेबी मुझे चुंबक लगदी चुंबक लगदी है। थैंक यू। इसी पोजीशन में रहना, तो